Hi. I think I'm looking forward to meeting all the women of Worth. And it's pretty exciting because they've got this amazing platform. And it's not just amazing for them, but I think for the viewers as well, who will be so inspired by this event. I was just telling someone I'm very fortunate to really have a role model in my own mother. So I think I would pick her. Actually, the movie, I really don't know. I haven't read the script yet. Or I don't know. I think I don't have to say it. I think if Raju Hirani is doing the script, he would. He's pretty good, so I think he'll be doing his best. Thank you. I'm his sister, so I guess I'll be there somewhere. Thanks. All of them, because they actually recognize and reward women for being not only women intuitively, but also successful in a man's world, which is very difficult for them because, as I've always maintained, that the rules of our society set them at a handicap. So despite, they have to be twice as good as men to be able to succeed in the same workspace. And so if women are going to be honored for that, believe me, these women are not as good as men, they're twice as good as men. So have I. The last time we worked together was in Pepsi. Pardon? Well, she said one day, and I'm still keeping my fingers crossed because I have great belief in Aishwarya for two things. One is she carries us and nobody can touch her for that. And the other is the fact that in there, and all of us know that, is a great actress. पता नहीं आप जानते हैं कि नहीं मैं साड़ीज डिजाइन मैंने साड़ीज करना डिजाइन किया साड़ीज डिजाइन करना शुरू किया कुछ दो तीन साल पहले बट आई डिसाइडेड टू एक्सपेरिमेंट विद अ न्यू सिलुएट स्पेशली फॉर टुडे दिस इवनिंग इज अबाउट ब्लैक एंड गोल्ड सो आई डिजाइन दिस फॉर माई सेल्फ फॉर टुडे What I'd firstly like to say is thank you, Virat Kohli. Thank you very much for all that you've done for the team so far. I think he was single-handedly responsible for yesterday's win. Of course, the bowlers did well in restricting Australia. But all the best. If we've come this far, I think we're going to win the cup as well. History is going to repeat itself, and I'm very, very excited for our team and for our journey to the semi-finals and onwards. I know when I'm watching the match, India wins, so I watch. No superstition. All right, thank you. I think today's day is very special because it's about celebrating womanhood and not just women from one particular popular field, but there are women from many fields who've been, who are getting so many prizes and I think it's really inspiring for women like us to watch these women
And it's a very special day, and I'm lucky to have sung the anthem for the Women of Worth Awards. मैं ढेर सारी बधाइयां देना चाहूंगी इंडियन क्रिकेट टीम को जब लगता था कि हमारी टीम हार जाएगी मैं गाना गाती थी जीत जाएंगे हम सो इट्स अ वेरी फनी थिंग बट आई वाज वेरी पॉजिटिव एंड यस्टरडे हमारी विक्ट्री काफी अच्छी थी तो काफी मजा आया मैच देख के तो मेरी ढेर सारी दुआएं हैं इंडियन क्रिकेट टीम के साथ एंड स्पेशल मेंशन टू ऑफ कोर्स विराट कोहली ही इज डूइंग रियली वेल मेरी माँ और मेरी सासू माँ दोनों मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उनके सपोर्ट के बिना मैं कुछ नहीं हूँ मैं आज जो गाना जो मैंने एंथम गाया है वुमेन ऑफ वर्थ अवार्ड्स के लिए वो ही गाना मैं आज डेडिकेट करूंगी सभी वुमेन को और उसकी कुछ लाइनें मैं गाऊंगी मेरा झूला झूले आसमां मेरी नीली नीली है छला गुजरे होकर मुझसे मौसम मेरी उड़िया उड़िया है उड़ान खुद पे नाज है खुद पे नाज है खुद पे नाज है थैंक यू वो वहां कह रहे हैं कहां देखो बताइए फिर से आपका सवाल आंसर करूं ये बहुत ही एक ईमानदार कोशिश समझता हूं मैं एक ब्रांड की तरफ से मुझे खुशी है पिछले वर्ष भी मैं इस अवार्ड में आया था इसका हिस्सा बना था इस साल मैं एक विशेष रूप से इसका हिस्सा हूं क्योंकि इसका जो एंथम है वो मैंने कॉन्सेप्ट बनाया उसका और एक एंथम भी लिखा है जिसे बहुत खूबसूरत लोगों ने शांतनु ने हर्षदीप ने उसके साथ जोड़ा है खुद को तो मुझे लगता है ऐसे जो आयोजित होते हैं ऐसे अवार्ड्स जो होते हैं ये एक अहम भूमिका निभाने में कि एक वुमन को एक स्त्री को एक शायद पूरी उसकी उसका स्थान और उसकी जगह अभी मिलना बाकी मुझे लगातार महिलाओं ने वुमन ने इन वेरियस फॉर्म्स इंस्पायर किया है चाहे वो एक माँ के रूप में हो जिसके बारे में मैं अक्सर लिखता रहता हूँ आप लोगों ने सुने हैं कि और चाहे वो बहन के रूप में हो जो आपने पोर्ट्रेल देखा होगा भाग मिल्खा भाग में मैंने बहन का चरित्र बहुत उस पर ध्यान दिया था या फिर पत्नी के रूप में हो जीवन साथी के रूप में हो जिसके लिए मैं हमेशा शुक्रगुजार अपनी पत्नी का रहता हूँ तो देर इज वेरियस फॉर्म्स अ वुमन हैज इंस्पायर्ड मी इन एंड एज अ फ्रेंड एज अ कुलीग प्रोफेशनल्स आई थिंक कोई ज्यादा वुमेन की तारीफ करके उसे अलग सिद्ध करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए सबसे जरूरत इस बात की है कि एक वुमेन जो है वो अपने जो वो है उसके होने में उसको एक तरह की सहजता हो और एक तरह की फ्रीडम हो उस तरफ हमें पढ़ना चाहिए किसी को भी ये डिक्टेट करने की जरूरत नहीं है कि एक स्त्री को एक नारी को किस तरह से व्यवहार करना चाहिए उसे खुद तय करना चाहिए कि वो क्या करना चाहती है जीवन में अगर वो कुछ नहीं करना चाहती है तो वो आजादी भी उसको होनी चाहिए कुछ करने ही से ही अपनी स्वायत्तता सिद्ध करे ऐसा नहीं होना चाहिए नहीं ये वुमेन से हटके सवाल है देखिए हिंदुस्तान भारत जब भी कहीं जीतता है तो वो हम सबको इसलिए भी अच्छा लगता है कि हम सब डीप डाउन अपने अपने क्षेत्रों में अपनी अपनी तरह से एक अपने देश को सेलिब्रेट होते देखना चाहते हैं तो जब भारत क्रिकेट में जीतता है तो वो सिर्फ क्रिकेट में ही नहीं जीतता वो हमारे देश के हर युवा का मनोबल ऊंचा करता है कि हम जो है जीवन में भारत को बहुत ऊंचे उसके झंडे को लहराता देख सकते हैं और एक भारतीय होने के नाते हम उस पर गौरव कर सकते हैं तो सिर्फ क्रिकेट तक ही ये जीत सीमित नहीं रहती है ये जीवन में उतर जाती है उसके इसलिए मुझे भारत की जीत पर और बार बार जब भी भारत जीतता है क्रिकेट में तो मैं उन खिलाड़ियों को धन्यवाद देता हूँ क्योंकि वो हमारा मनोबल किसी भी क्षेत्र में हम हो हमारा मनोबल बढ़ाते हैं बस खेलो इंडिया खेलो बाकी देखिए मुझे ये भी कहना है कि जब इंडिया हारती है तब भी उसका साथ देने की जरूरत है
सिर्फ जीत के लिए ही हम लोग नहीं खड़े हैं, हम साथ रहेंगे टीम के और हम एक ईमानदार टीम जो पूरी कोशिश करती है उसे लगातार सेलिब्रेट करेंगे। सर, जब बात जीत की होती है तो हम में से कई सारे लोग हैं जो मैच देखते वक्त किसी न किसी तरीके कोई टोट के करते, कई सारे लोग सेम कलर का टी शर्ट पहनते हैं, एक ही जगह पे बैठते हैं, तो आप कभी क्रिकेट मैच देखते हो कैसे किसी चीज को फॉलो करते हैं? देखिए, टोटके तो हर उस चीज में आ जाते हैं जब आप किसी चीज से प्यार करते हैं। आप अपने दिल को खोज कर देख लीजिए, सिर्फ क्रिकेट में ही नहीं, कभी एयर ट्रेवल कर रहा है, गाड़ी से जा रहा है, किसी को आप स्टेशन पर छोड़ के आते हैं जिसे आप प्रेम करते हैं, प्यार करते हैं, जिस चीज से आपका दिल जुड़ा होता है वहां टोटके आ ही जाते हैं। और उनको अंधविश्वासों की तरह मैं नहीं देखता, मुझे लगता है ये प्यार का एक तरह का मैनिफेस्टेशन है जो होता है, और ये हिंदुस्तान के प्यार में लोग इतने उसमें मुब्तला हो जाते हैं कि उसमें ये सब चीजें आ जाती हैं, और ये मुझे भी आती है, मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि नहीं आती। नमस्कार नमस्कार। बहुत बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जब एक ऐसा इंसेंटिव बनता है तो आप अपना फॉरवर्ड, तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये जो रिकग्निशन मिलती है, क्योंकि जिंदगी में रिकग्निशन मतलब आपकी जो एफर्ट्स होते हैं तो उसके लिए थोड़ी सी तो रिकग्निशन मिलनी चाहिए, और ये रिकग्निशन आज मिल रही है तो बहुत ही अच्छी अच्छी बात है। देखिए, दो महिला है, एक तो मेरी माँ और एक तो मेरी पत्नी, तो दोनों ने मुझे बहुत इंस्पायर किया, बहुत सपोर्ट किया है, और अगर उनका सहारा मेरे साथ नहीं होता तो शायद मैं यहाँ पे आज खड़ा नहीं होता। बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है कि अपनी जो टीम है बहुत अच्छी कर रही है, और यही आशा करते हैं कि आगे जाकर मतलब अगले रविवार को वो ये जो टाइटल है वो किताब वो हासिल करेगी। जी हाँ बिल्कुल, जब भारतीय टीम अच्छा करती है तो मैं अगर एक ही जगह पर अगर खड़ा हूँ तो वैसा खड़ा रहता हूँ, पर कभी कभी ऐसा होता है कि हमारी कमेंट्री के लिए भी जाना पड़ता है, तो जब कमेंट्री के लिए जाता हूँ तो फिर वैसा ही खड़ा रही खड़ी कमेंट्री करूँगा, बैठ के कमेंट्री नहीं करूँगा, तो थोड़ी थोड़ी सोच जो सुपरस्टिशन है तो वो तो साथ में रहती है। जी हाँ जी हाँ, ऑल द वेरी बेस्ट एंड यू नो मे द फोर्स बी विथ यू। Hello. I can't hear you. Your expectations from the night. Tonight, I expect like a lot of glamour, beautiful faces, you know, sex appeal, beautiful clothes. So I'm very happy to be tonight, and I'm looking forward for the award function. Any more questions?